Hi guys, welcome back to my new mini blog. तो आई होप यू आर गुड एंड आई एम ऑल्सो गुड। तो गाइज़ कल हमारे घर में था फंक्शन, तो फंक्शन के बाद ये हाल हो चुका है डेकोरेशन का, आप देख सकते हैं। तो कल फंक्शन था तो आज हमारे घर में बन रहा है चिकन। क्यों बन रहा है चिकन? क्योंकि मेरे को बहुत अच्छा लगता है चिकन, इसलिए बन रहा है और क्या। तो गाइज़ फाइनली चिकन बन चुका है, आप देख सकते हैं। और मेरा प्लेट अब लग चुका है गाइज़, तो मैं जा रहा हूँ चिकन खाने। तो प्लीज़ गाइज़ सपोर्ट करिए कि मैं चिकन खा सकूँ गाइज़, प्लीज़। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।